लोगों को एक ऐसी चीज बताने जा रहा हूँ, अद्भुत चीज, कि आपके घरों में होते हुए भी आप उसका उपयोग समय पे नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने घर में रखी हुई औषधि का समय से उपयोग नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए मैं आप लोगों को जागरूक करने के लिए आज एक वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप या आपके परिवार में कोई सदस्य खा पी के सोया है और अचानक से वह खांसने लगे और ऐसी खांसी आए कि जैसे जो कुछ भी खाया है वह उल्टी हो जाएगा, तो आपको अपने घर में रखी हुई औषधि का समय से उपयोग करना होगा। तब जाके आपकी खांसी आपके परिवार के किसी सदस्य को अगर है तो वह खांसी 5 नहीं 2 मिनट में ही आराम मिल जाएगा, चाहे कितनी भी खांसी आती हो। यह विधि, यह औषधि हमने कई लोगों को रिसर्च के रूप में उपयोग करवाया है और इसके बाद न जाने कितने लोगों को आराम मिलने के बाद मैं सोचा कि अगर आप लोग अपने घर में खा पी के सोए हैं, अगर आपको सोते समय अचानक से बहुत जोरों से खांसी आ जाए या ऐसी खांसी आ जाए कि जैसे जो कुछ खाए पिए हैं वह बाहर निकल जाएगा, तो दोस्तों आपको अपने घर में रखी हुई औषधि का कब कैसे प्रयोग करना होगा, उसको कितना यूज करना होगा, औषधि को कितना लेना होगा, मैं दोस्तों बता रहा हूँ। अगर आप लोग अपने घर में सोए हैं, आपका बेटा सोया है, आपकी माताजी सोई हैं, आपके पिताजी सोए हैं, आपके भैया सोए हैं, आपके चाचा सोए हैं, अगर सोते समय आपके किसी परिवार के सदस्य को अगर सोते समय खांसी आ जाती है, तो मैं जो बता रहा हूँ दवा दोस्तों, उस दवा को आप अगर सही समय से कर लेंगे, उस समय कर लेंगे, तो मुझे विश्वास है कि आपकी खांसी यूं 1 से 2 मिनट लगेंगे आराम मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों इस दवा का उपयोग हम आपका कीमती समय ना लेते हुए बता देना चाहता हूं कि आपको अपने घर में रखी हुई औषधि का उपयोग कब और कैसे करना है और कितना करना है। जिस औषधि का आप लोग अगर उपयोग करते हैं तो आप लोगों को खांसी से अगर परेशान हैं तो आपकी खांसी पहले बता चुका हूं दोस्तों 1 से 2 मिनट में आराम मिल जाएगा और आप लोग रात में आपकी नींद खराब जो हो रही थी आप चैन से सोएंगे और आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। आपकी खांसी यूं गायब हो जाएगी। दोस्तों उस औषधि का नाम हम बता रहे हैं जिस औषधि का आप लोगों को उपयोग करना है। आपके घर में रखी हुई औषधि का नाम है, आपके घर में, हमारे घर में, सबके घर में इन चीजों का डेली उपयोग होता है और इसी चीज को, इसी आयुर्वेदिक औषधि का आपको इस्तेमाल करना है जो आपके घर में डेली बे डेली यूज होती है। तो दोस्तों मैं बता रहा था उस मेडिसिन का नाम सरसों का तेल। आपके घर में सरसों का तेल है और उसके साथ में थोड़ा सा आयोडीन मिला लेना है। 1 चम्मच सरसों का तेल होगा और 2 से 3 चुटकी नमक, उस आधे 1 चम्मच
सरसों के तेल में आपको मिला लेना है और उसे हल्का सा शीत गरम कर लेना है। जैसे वो गरम हो जाता है, हल्का सा, जैसे आप उंगली से छू के टेस्ट कर सकते हैं कि अभी कितना गरम है। जब शीत गरम हो जाए तब आप उसे उस बच्चे को, उस मतलब घर में आपके सदस्य जो हैं जिनको खांसी आ रही थी उनको देंगे। तो आपके घर में आपके बच्चे को, आपके घर में किसी सदस्य को अगर खांसी आ रही है तो उस दवा को देने से आपको बहुत आराम मिल जाएगा। इतना नहीं, अगर आप रात में परेशान होते हैं तो आपकी परेशानी गायब हो जाएगी। दोस्तों, आप लोग इस दवा का नियमित उपयोग नहीं करना है, 1-2 बार कर लेंगे तो आपकी खांसी गायब हो जाएगी।